अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इजी कुकिंग विद ट्विस्ट चैनल। आज मैं लेकर आई हूँ कश्मीरी कहवा की रेसिपी, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे लिए। ख़ास तौर पे आजकल जो आबो हवा है, ख़ास तौर पे लाहौर की आबो हवा बहुत ही ख़राब है। तो आप इस मौसम में ज़रूर ट्राई कीजिए। ये कहवा ज़रूर पीना है आपने बनाकर। तो बहुत ही आसान है इसे बनाने का तरीका। और आप ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार कहवा हमारा बनकर रेडी हुआ है। पुरानी से पुरानी खांसी हो तो इसे पीने से ठीक हो जाती है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है खालिश शहद। खालिश शहद है। शहद के बहुत फ़ायदे हैं। ये लिए है कश्मीरी चाय, लेमन ग्रास, अदरक, बादियान का फूल लिया है 1 अदद, और 2 छोटी इलायची ली हैं सब्ज़, और 2 दालचीनी के टुकड़े लिए हैं। बस ये थोड़ी सी चीज़ें हैं जिनसे हमारा कहवा लाइट सा तैयार होगा। ये बहुत स्ट्रॉन्ग कहवा नहीं है, बच्चे भी पी सकते हैं, बड़े भी पी सकते हैं। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। ख़ास तौर पे जिनका गला ख़राब है उन्हें बहुत ही फ़ायदा देगा ये कहवा। तो आपने मेरी बात मान कर ये कहवे की आपने ज़रूर ट्राई करना है इसकी रेसिपी को। तो इस तरह से मैंने इनको पीस लिया है। बादियान का फूल, इलायची और दालचीनी के टुकड़े थोड़ा सा हमने पीसा है, और इसे हम शामिल करेंगे कहवे में। तो पैन लेंगे, पैन में मैं पानी ऐड करूँगी। 4 अदद मैंने ये कप लिए हैं, भर के पकने के लिए रख देंगे। तो इसे हम इतना पकाएंगे कि ये पककर 3 कप रह जाए। और अब इसमें मैं शामिल कर रही हूँ अदरक का टुकड़ा। अब इसमें शामिल की है मैंने कश्मीरी चाय, और जो मैंने चीज़ें बताई थी, बादियान का फूल, दालचीनी। और अब इन सब चीज़ों को मैंने पानी में ऐड कर दिया है। और 1 पिंच मैंने सॉल्ट लिया है, सॉल्ट, और इसमें ऐड कर दिया है। और हम मीठा इसमें चीनी नहीं ऐड करेंगे, इसमें शहद ऐड करेंगे, और वो भी एंड में, जब ये पक जाएगा। पहले ऐड नहीं करेंगे शहद को, बाद में इसमें शहद ऐड करेंगे। तो इसे हम अच्छी तरह से पका लेते हैं। चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको देखने को मिल सके। अब मैंने एक लिया है टी बैग। टी बैग को मैंने बिल्कुल थोड़ा सा इसको डीप करना है, ज़्यादा देर के लिए नहीं डालना है। और इस तरह निकाल के बाहर रख दिया है। और अब इसे पकाएंगे, मज़ीद और कुक करेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, और बहुत ही मज़े का ये कहवा बनता है। आसानी से बच्चे भी बहुत शौक़ से पियेंगे। अगर किसी को खांसी है तो दिन में ये 2 बार पी लें, सुबह और शाम। तो बहुत फ़ायदा देगा ये कहवा। तो मेरी बात मानकर आप मेरी रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सर्दियों में हम इसे बहुत मतलब ज़रूर पीते हैं बनाकर। और कहवा पक चुका है। अब इसमें मैं शामिल कर रही हूँ शहद, हनी। 2 टीस्पून इसमें मैंने ऐड किए हैं शहद के। अब इसे मिक्स कर लेंगे।
फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब इसको हम टी पॉट में डाल देंगे। तो बहुत ही फ़ायदेमंद और बहुत ही मज़ेदार हमारा कहवा रेडी हो चुका है। तो आपने ज़रूर ट्राई करना है और चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी मेरी ये रेसिपी कहवे की, और आप ट्राई भी ज़रूर करेंगे इंशाअल्लाह और आपको फ़ायदा भी देगा ये कहवा। आप फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इसी तरह से मेरी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए और दुआओं में मुझे याद रखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.